असां खाली खड़ी रहोगा लीड ऐसा गए घंटे समय काम से गया से वैसे वो सही है इतना पैसे भरे से वो मकसद जबरदस्त है 4-5 काम खूबसूरत वेला बेहतरीन किस्म दा माशाल्लाह प्यारा खूबसूरत टेडी बकरा है। सारी वीडियो को लाइक करे सो शेयर करे सो पसंद आवता। अच्छा ये मैं होता हूँ मेरे एज रिक्शे में मैंने हाँ अच्छा अच्छा तो एज रिक्शे काम में अच्छा ताकि हर नए आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। निकी टेप